द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं द स्मेल ऑफ ब्रेड एंड द साउंड ऑफ मनी। पावरोटी की सुगंध, पावरोटी की सुगंध और पैसे की खनक, यानी साउंड ऑफ मनी, पैसे की आवाज है। कुछ क्वेश्चन करते हैं। हैव यू एवर बीन टू अ शॉप सेलिंग बेकरी आइटम? क्या आप कभी बेकरी सेल करने वाले, बेकरी आइटम सेल करने वाले किसी शॉप पर या दुकान पर गए हैं? हैव यू स्मेल्ड द डेलिशियस प्रोडक्ट्स देयर? क्या आपने कभी डेलिशियस प्रोडक्ट का स्मेल लिया है? हाउ डिड यू फील? आपको कैसा महसूस किया? आपने कैसा महसूस किया, बताइएगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं ये बेकरी आइटम्स की शॉप है। ये है आपकी बेकरी आइटम्स की शॉप। शॉप में होता है दुकान। यहाँ पे देख रहे हैं तरह की जो है बेकरी आइटम्स बिक रही हैं। और ये है बेकर। ये क्या है? देयर वाज वंस अ स्टिंगी बेकर। वंस मीन्स होता है एक बार। स्टिंगी मीन्स होता है कंजूस। और बेकर मीन्स होता है नान बाई। नान बाई क्या होता है? जो बेकरी आइटम्स बनाता है, जो पावरोटी बनाता है, ब्रेड बनाता है, उसको बेकर कहते हैं। तो एक बार एक कंजूस नान बाई था। बट मीन्स लेकिन, ही बेक्ड, वह सेकता था, बनाता था, डेलिशियस ब्रेड। डेलिशियस मीन्स होता है स्वादिष्ट, ब्रेड मीन्स होता है पावरोटी। वह स्वादिष्ट पावरोटी बनाता था। देयर वाज अ पुअर मैन। एक गरीब आदमी था। गरीब आदमी, पुअर मैन। पुअर मीन्स गरीब, मैन मीन्स आदमी। एक गरीब आदमी था। ही विश्ड टू एंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड। वह मधुर सुगंध वाली पावरोटी का आनंद लेने की इच्छा रखता था। उसे इच्छा होती थी। ही मीन्स वह, विश्ड मीन्स चाहता था, इंजॉय मीन्स होता है आनंद लेना, स्वीट मीन्स मीठी, स्मेलिंग माने गंध वाली, ब्रेड मीन्स पावरोटी। वह मीठी गंध वाली यानी मीठी खुशबू वाली पाव रोटी का आनंद लेने की इच्छा रखता था। उसे इच्छा होती थी कि मीठी जो गंध वाली पाव रोटी है उसका एंजॉय लिया जाए, उसका आनंद लिया जाए। बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी। लेकिन उसके पास कोई पैसे नहीं थे। यानी उसके पास कोई पैसे नहीं थे। मनी मीन्स धन या पैसा, एनी मीन्स कोई। सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे। इसलिए, सो मीन्स इसलिए, ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे। इसलिए वह नॉन की दुकान के बाहर, आउटसाइड मीन्स बाहर, खड़ा रहता था। इंजॉइंग द नाइस स्मेल ऑफ बेकिंग ब्रेड। इंजॉय मतलब होता है आनंद लेना, नाइस मीन्स होता है सुंदर, स्मेल मीन्स होता है सुगंध, बेकिंग ब्रेड मतलब पावरोटी जो सेकी जा रही है। तो वह जो है
बेकरी की दुकान के बाहर प्रतिदिन नाइस स्मेलिंग बेकिंग ब्रेड यानी सुंदर गंध वाली ब्रेड का आनंद लेने के लिए वह खड़ा रहता था। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है। द बेकर जो है, द बेकर मीन्स होता है जो नान बाई है, जो पावरोटी को बेक करता है, वो वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर। वह जो है उस गरीब व्यक्ति से बहुत क्रोधित था। वो क्या था? बहुत क्रोधित था। उस गरीब आदमी को देखकर बहुत क्रोधित होता था। He felt, उसने महसूस किया, उसको लगा, he felt यानी उसको महसूस हुआ, that means कि उसको महसूस हुआ कि anyone यानी कोई who smelled his delicious product, who smelled जो गंध लेगा, जो गंध लेगा, ही माने उसकी डेलिशियस प्रोडक्ट की, जो उसके डेलिशियस प्रोडक्ट का गंध लेगा, सुगंध लेगा, शुड पे फॉर द स्मेल, उसे स्मेल के लिए भी पे करना चाहिए। उसे स्मेल के लिए उसकी डेलिशियस प्रोडक्ट के लिए का अगर वो कोई स्मेल लेता है तो उसे भी पे करना चाहिए, यानी कुछ चुकाना चाहिए, पैसे देना चाहिए। सो इसलिए he took the poor man to court, इसलिए he means वह, took means ले गया, the poor man to court, इसलिए वह गरीब आदमी को कोर्ट ले गया। कहाँ ले गया? कोर्ट। कौन ले गया? बेकर जो है पुअर मैन को कोर्ट ले गया। नेक्स्ट स्लाइड। द जज, अब वहां पर देखिए कोर्ट रूम है। कोर्ट रूम में क्या होता है? द जज मीन्स होता है न्यायाधीश, जज मीन्स होता है न्यायाधीश। जज हर्ड मीन्स सुना, द बेकर्स कंप्लेंट पेशेंसली। जज बेकर की कंप्लेन को, कंप्लेन मीन्स होता है शिकायत, हर्ड मीन्स सुना, पेशेंसली मीन्स धैर्यपूर्वक। द जज हर्ड द बेकर्स कंप्लेंट पेशेंसली। जज बेकर्स की कंप्लेन को, शिकायत को धैर्यपूर्वक सुना। देन मीन्स तब, ही आस्क्ड द पुअर मैन, इसके बाद वो पुअर आदमी से, उस गरीब आदमी से पूछे। कौन पूछता है? जज। क्या पूछ रहे हैं उसको ध्यान से देखेंगे। डू यू हैव एनी मनी, क्या तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं? कोई पैसे हैं? तुम्हारे पास कोई पैसा है? द पुअर मैन searched his pocket and produced 2 small coins. The poor man searched his pocket. गरीब आदमी ने अपनी पॉकेट को सर्च किया। सर्च मीन्स होता है ढूंढना, हिज माने अपना, पॉकेट मीन्स जेब। उसने अपने जेब को खंगाला, ढूंढा, एंड प्रोड्यूस्ड 2 स्मॉल कॉइन्स, और उसने 2 छोटे छोटे सिक्के निकाले। यानी उसके पॉकेट में केवल 2 छोटे छोटे सिक्के थे जो उसने ढूंढने के बाद पाया। आगे, दिस इज ऑल द मनी आई हैव, यही मेरे पास सब पैसे हैं, मेरे पास जो भी पैसे हैं यही हैं, यही 2 कॉइन्स हैं। मनी मीन्स पैसा। ही सेड टू द जज, उसने जज से कहा,
उसने जज से कहा, जज मीन्स न्यायाधीश, उसने पुअर मैन जज से बोला कि यही मेरे पास पैसे हैं। अब देखते हैं होता क्या है। द जज, जज मीन्स पहले बता चुके, जज मीन्स होता है न्यायाधीश। जज कौन है? यहाँ पे एक जो यहाँ पे पर्सन जो बैठे हुए हैं ये हैं जज। ये कौन है? जज। टूक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन, उन्होंने गरीब आदमी से, पुअर आदमी से पैसे जो है ले लिए। तो न्यायाधीश गरीब आदमी से पैसे लिए, जो 2 कॉइन्स प्रोड्यूस हुए थे उससे वो 2 कॉइन्स ले लिए। द बेकर वाज डिलाइटेड, द बेकर, बेकर मीन्स नॉन बाई, वाज मीन्स था, डिलाइटेड मीन्स प्रसन्न। बेकर खुश था, बेकर खुश था, उसको ऐसा लगा कि जो पैसे मिले हैं जज साहब हमें देंगे, इसलिए वो क्या था? खुश था। ही स्माइल्ड, वह मुस्कुराया, एंड ईगरली, उत्सुकता पूर्वक, हेल्ड आउट हिज हैंड टू टेक द मनी फ्रॉम द जज। ही स्माइल्ड, वह मुस्कुराया, एंड ईगरली हेल्ड आउट हिज हैंड, और उत्सुकता पूर्वक अपना हाथ आगे बढ़ाया। हेल्ड आउट मीन्स बढ़ाना, हिज हैंड मीन्स अपना हाथ, उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया। कौन है हाथ फैलाया? तो बेकर। बेकर जो है यहाँ पर, बेकर, ये जो बेकर है वह जो है अपना हाथ फैलाया। किस लिए फैलाया होगा? तो पैसे जो जज साहब उसे पैसे देंगे ऐसा सोचकर उसने अपना हाथ फैलाया। जज मीन्स क्या होता है? न्यायाधीश। बट मीन्स लेकिन, द जज डिड नॉट गिव मनी टू द बेकर, लेकिन न्यायाधीश ने बेकर को पैसे नहीं दिए। न्यायाधीश ने बेकर को पैसे नहीं दिए। ही ओनली, ही मीन्स वह, ओनली मीन्स मात्र, jingled the coins together। देखिए, ही ओनली जिंगल, जिंगल मीन्स होता है पैसों को खनकाना, पैसों की खनकाना। पैसे 2 कॉइन्स जो मिले थे उनको केवल एक साथ खनकाए, यानी उन्होंने, जज साहब ने केवल जो है दोनों कॉइन्स को एक दूसरे के साथ खनकाया। आप लोग भी पैसे खनकाए होंगे जिसमें आवाज निकलता है, तो पैसों को मुट्ठी में लेकर हाथ दोनों हाथ से बंद करके खनकाएंगे तो आवाज साउंड आएगा। ही देन, और उन्होंने तब, रिटर्न देम टू द पुअर मैन, और उन्होंने जो है तब पैसों को, उन चीजों को, उनको जो है गरीब आदमी को लौटा दिए। क्या लौटा दिए? तो जो कॉइन्स उन्होंने लिया था उस कॉइन्स को पुअर मैन को रिटर्न कर दिए। रिटर्न मीन्स वापस करना, लौटा देना। सेइंग, ये कहते हुए, सेइंग मीन्स कहते हुए कि पनिशमेंट शुड बी फिट, शुड फिट, पनिशमेंट शुड फिट द क्राइम, कि यह जो दंड है इस अपराध के लिए ये दंड ठीक है, ठीक होना चाहिए। इस अपराध के लिए यही दंड ठीक होना चाहिए। यानी रोटी की स्मेल के लिए साउंड ऑफ मनी ही उसका होगा। द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ ब्रेड, रोटी की सुगंध, रोटी यानी पाव रोटी की जो सुगंध है, शुड बी द साउंड ऑफ द मनी, यानी कि पावरोटी की सुगंध का जो मूल्य है वह पैसे की खनक होना चाहिए। यानी कि आप मुझे पावरोटी का सुगंध दे रहे हो तो उसके बदले में मैं तो पैसों को खनका कर उसकी आवाज मैं आपको सुनाऊंगा। तो बच्चों,
आप लोगों को ये स्टोरी कैसी लगी? आशा करता हूँ कि आपको स्टोरी बहुत ही अच्छी लगी होगी। थैंक यू।